तो हेलो गाइज, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ बहुत ही बढ़िया एंड सेफ हो गए अपने घरों में। तो गाइज लेके आ गया हूं मैं एक और अमेजिंग वीडियो, जिस वीडियो में आज आपसे बात करूंगा कि कैसे आप अपना एक पीसी बिल्ड कर सकते हो खुद से, मात्र 10,000 के अंदर में कर सकते हो, ये भी बताऊंगा। वीडियो को एंड तक जरूर से जरूर देखें। एंड अगर हमारे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब मारो यार। मैं पीसी से रिलेटेड ऐसे वीडियो डेली अपने चैनल पे लाता रहता हूँ एंड आपको हेल्पफुल होने वाला है हमारा चैनल, तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। आप वीडियो को लाइक भी कर लो। Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need a तो गाइज स्टेप्स में बताऊंगा पहले कि कैसे बिल्ड किया जाता है। उससे पहले मैं बता देता हूं, अगर आपको कोई सीपीयू परचेज करना है 10,000 के अंदर में अगर आपको चाहिए तो उसके लिए मैं एक और वीडियो बना चुका हूं, कैसे आप 10,000 के अंदर में सीपीयू परचेज कर सकते हो या फिर कैसे बिल्ड करवा सकते हो। एक एक डिटेल दिया हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या फिर आई बटन पे दे दूंगा, आप जाके देख लेना, वो वीडियो बहुत ही हेल्पफुल होगा। तो वो तो हो गया उसका। एंड अब मैं बात करता हूँ इस वीडियो का, आप कैसे अपना पीसी बिल्ड कर सकते हो, उसका एक्सप्लेनेशन मैं बताता हूँ। तो सबसे पहले आपको पीसी बिल्ड करने के लिए कुछ कुछ सामान मंगाना पड़ेगा, जहां से आप लो, अमेजोन से लो या फिर अपने कोई बगल के शॉप से लो। तो मैं डिटेल पहले बता देता हूं क्या क्या आपको मंगवाना होगा। फर्स्ट जो थिंग आपको मंगाना होगा, सबसे इंपॉर्टेंट, वो एक बढ़िया सा कैबिनेट मंगाना होगा। अगर आपको गेमिंग करना है, ज्यादा बेहतर गेमिंग के लिए लेना है, तो मैं बोलूंगा गेमिंग का जितना अच्छा हो सके उतना अच्छा कैबिनेट ले लो। लेकिन अगर आपको सिंपल में बनाना है, कम प्राइस रखना है, तो कैबिनेट कोई सा भी ले लो, सिंपल भी ले सकते हो, लेकिन आप अपने बजट के हिसाब से परचेज कर सकते हो कैबिनेट। कुछ कैबिनेट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके चाहो तो ट्राई कर सकते हो। तो ये मैं बता दिया, कैबिनेट सबसे पहले आपको लेना होगा, क्योंकि कैबिनेट जो होता है उसी के अंदर सारा पार्ट्स आपको एडजस्ट करना होगा। तो मैं डिटेल बता रहा हूं कैसे बिल्ड किया जाता है। तो आपको एक कैबिनेट लोगे तो उसके साथ आपको फैन भी मिल जाएगा। अब जैसा कैबिनेट लोगे, 2 फैन 3 फैन वाला कैबिनेट आता है, 1 फैन वाला भी आता है, तो आपके हिसाब से तो कैबिनेट ले जाओगे, उसके साथ पावर सप्लाई भी आएगा एंड वो हो जाएगा पूरा आपका एक पीसी का शेप दे देगा। उसके अंदर में आपको कुछ इसके पार्ट्स लगाने पड़ेंगे। तो सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट आता है पार्ट्स, वो आता है मदरबोर्ड। तो मदरबोर्ड जो है हमारा, आपको ये मदरबोर्ड जो है ना, बेस्ट मदरबोर्ड है, बहुत ही कम प्राइस में। बताऊं, इस मदरबोर्ड का नाम जो है वो है PMB H61 मदरबोर्ड, जो कि एक अच्छा खासा मदरबोर्ड है एंड इससे आपका लगभग सारा काम हो जाएगा। देख सकते हो, ये मैंने परचेज कर चुका हूं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप भी कर सकते हो। तो ये मैं बता दिया, ये आपको मदरबोर्ड ले लेना है एंड इसके बाद बताता हूं इसके अंदर आपको कौन कौन सा पार्ट्स लगाना है। तो ये मदरबोर्ड बता दिया एंड उसके बाद आपको प्रोसेसर लेना है, एक अच्छा सा प्रोसेसर। मैं बोलूंगा इंटेल की तरफ से आने वाला i5 प्रोसेसर 3rd जनरेशन या 4th जनरेशन का आप ले सकते हो। तो वो प्रोसेसर इसी मदरबोर्ड में आपको लगाना पड़ेगा। तो वो ऑप्शन रहता है स्लॉट मदरबोर्ड के अंदर, वहां पे प्रोसेसर आप खुद से फिट कर सकते हो। तो हो गया, मगर प्रोसेसर आप परचेज कर लेते हो, देख सकते हो आप ऐसे कुछ प्रोसेसर लगा सकते हो, यहाँ पे लग जाता है, इसका एक अलग स्लॉट रहता है, वो आप परचेज करोगे तो आपको पता चल जाएगा, ज्यादा हार्ड नहीं है। एंड प्रोसेसर जो लगाओगे उसके साथ एक उसका लिक्विड रहता है, वो तो जो लगाना बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वो लगा लेना, देख लेना अपना। कुछ यूट्यूब पे अलग से आप देख के भी वीडियो लगा सकते हो, जिस जहां प्रॉब्लम हो, ऐसे सिंपल है, आप उस पर लगाना लिक्विड एंड उसके बाद उसको सेट कर देना। एंड सबसे इंपॉर्टेंट, उसके बाद उसके ऊपर आपको फैन भी लगाना पड़ेगा। ऐसे कुछ इसका फैन लग जाता है प्रोसेसर के ऊपर, देख सकते हो, जिससे कि कूलिंग करते रहता है प्रोसेसर को एंड प्रोसेसर हीट ना हो, इसके लिए ये आता है। तो ये फैन भी आपको सेट करना पड़ेगा, उसके साथ फैन आता ही है, आप लगा सकते हो फैन उसमें कोई दिक्कत नहीं। तो ये हो गया प्रोसेसर की बात। अगर जैसे ही आप प्रोसेसर लगा लेते हो, उसके बाद आता है सेकंड थिंग, रैम। तो मैं बोलूंगा रैम जो आपको परचेज करना है वो DDR3 या DDR4 रैम ले सकते हो। 4GB का भी ले सकते हो, 8GB का ले सकते हो। 10,000 के अंदर में अगर आपको करना है तो 4GB का ही ले लेना, काम चल जाएगा आपका। बट अच्छा अगर करना चाहते हो पीसी बिल्ड तो 2 ले लेना 4GB का स्टिक, जो कि हो जाएगा 8GB का। एंड आप देख सकते हो ऐसा कुछ इसका स्लॉट रहता है रैम का एंड आसानी से आप लगा सकते हो। एक में एक स्टिक लगा देना, दूसरे में सेकंड वाला स्टिक लगा देना, तो हो जाएगा 4 8GB का रैम। तो और देख लेना आगे उल्टा सीधा जो होता है वो कैसे करके आप लगा लेना, वो आपके हिसाब से। तो ये मैंने दोनों बता दिया, रैम और प्रोसेसर। इसके बाद आपको जो मेन होगा, जो कि आपको कंप्यूटर में स्टोर करेगा सब चीज, जितना भी आपका डाटा रहेगा, मतलब कि एक स्टोरेज आपको लेना है। 1 TB का मैं बोलूंगा स्टोरेज कम से कम ले ले, अच्छा रहता है। वैसे 10,000 वाला अगर मैं तो उसमें आप 500GB का भी ले सकते हो। स्टोरेज जो रहता है उसका एक अलग पार्ट रहता है, डिस्क होता है उसका, तो वो हार्ड डिस्क आपको परचेज कर लेना ऑनलाइन, कोई सा भी हार्ड डिस्क परचेज कर लेना एंड हार्ड डिस्क को भी वहां पे आप सेट कर सकते हो आराम से। बस नीचे में रख दोगे, कैबिनेट के सबसे नीचे में, एंड स्टोरेज का वो आपका टेंशन खत्म। बस उसको सेट कर दो, वायर लगा दो उसका, बहुत ही सिंपल है फिट करने के लिए। आप बिल्ड कर सकते हो खुद से, एक एक बहुत ही आसान से आप बिल्ड कर सकते हो। तो ये बता दिया। एंड अगर आप चाहते हो थोड़ा फास्ट आपका चले, तो आप हार्ड डिस्क के साथ साथ SSD कार्ड भी लगा सकते हो। SSD कार्ड अगर आप लगाओगे, 120GB का SSD कार्ड आता है सबसे कम दाम में, अच्छा, तो वो आप अगर लगा लेते हो तो आपका और भी फास्ट चलेगा कंप्यूटर पीसी, आपका फास्ट
फास्ट हो जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं। जो स्टोरेज तो रहेगा ही, उसके साथ साथ SSD कार्ड 120 GB का रहेगा, तो मतलब जल्दी ऑन हो जाएगा, जल्दी ऑफ हो जाएगा, जो भी काम करोगे फास्टली होगा। एंड गाइस सबसे इंपॉर्टेंट, जो अगर आपको गेमिंग करना है, गेमिंग के लिए लेना है, तो आपको उसमें ग्राफिक्स कार्ड तो लगाना ही पड़ेगा। एंड ग्राफिक्स कार्ड मैं बोलूं तो ग्राफिक्स कार्ड जो आप ले सकते हो वो ले सकते हो एनवीडिया की तरफ से आने वाला GT 710, जो कि मैं बताऊं ये हमारा जो है, ये वाला जो हमारा ग्राफिक्स कार्ड है, ये कम दाम में अच्छा ग्राफिक्स कार्ड है, Asus GT 710, जो कि ठीक ठाक ग्राफिक्स कार्ड है, 2 GB का। ये आप लगा सकते हो। ज्यादा बढ़िया गेमिंग करना है, PUBG, GTA 5 ये सब खेलना, तो इसी का सेकंड आता है GT 730, GT 730 एनवीडिया की तरफ से वो भी आता है, एंड वो बहुत ही अच्छा होता है। उस पर आप हाई एंड गेमिंग कर सकते हो, तो उसका लगभग इससे थोड़ा ज्यादा प्राइस होता है। ये आप खरीद सकते हो, एंड उसी में आपको मदरबोर्ड में इसको भी फिट कर देना। तो ये मैं परचेज किया हूं और सारा किया हूं, सबको दिखाया नहीं, ये मैं दिखा दिया आपको। इसको भी फिट कर देना उसी मदरबोर्ड में अच्छे से। तो ये सब तो हो गए पार्ट्स, जितना भी आप खरीद सकते हो एंड लगा सकते हो, तो ये मैं बता दिया। एंड इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट था वो था वायरिंग। तो मैं बताऊं ना, तो आपको लग रहा होगा कि बहुत हार्ड हो जाएगा ये, लेकिन अगर ये सब पार्ट्स आप अलग से खरीद लेते हो एंड कैबिनेट भी खरीद सकते हो, तो आप तो खुद भी लगा सकते हो, मतलब कोई बच्चा भी लगा सकता है, देखेगा तो उसमें जगह है और ये है तो ये उसमें फिट हो जाएगा। आपको देख के ही खुद से लगा सकते हो, पढ़ के खुद से लगा लोगे आप। लेकिन उसके बाद आपको होगा वायरिंग का टेंशन, तो जो सब सेट करोगे उसके वायर खुद ब खुद आपको दिखते रहेगा। जो वायर जिधर से जाए उधर से लगा दो, मतलब कि अगर जो रैम वाला जो है उधर का रैम का तो वायर रहता ही नहीं, मतलब हार्ड डिस्क का जो है उसका वायर पीछे से ले जाओ, मतलब जो भी सेट हो जाए, जहां से आपको वायर फिट हो जाए वहां पे आप कर लो फिट, एंड उसको टेपिंग कर दो। टेपिंग नहीं भी करोगे तो अपना आराम से कोई भी रबर लगा के एकदम अच्छे से उसको एडजस्ट कर लेना, तो वो हो जाएगा वायर एडजस्ट, एंड आपका एकदम बढ़िया से हो जाएगा ये सब काम। तो ये मैंने बता दिया ऊपर से कि कैसे आप पीसी बिल्ड कर सकते हो। एंड इसके बाद का जो हमारा नेक्स्ट वीडियो आएगा वो आएगा कैसे स्टेप बाय स्टेप, एंड मैं करके बताऊंगा जो चीज लगाऊंगा। जैसे मदरबोर्ड सेट करूंगा तो एक एक चीज कैबिनेट पहले एकदम खाली लूंगा, मदरबोर्ड लगाऊंगा उसमें, फिर उसका रैम, प्रोसेसर एंड ग्राफिक कार्ड, ये सब चीज लगा के दिखाऊंगा एक एक स्टेप बाय स्टेप। तो उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो। 500 लाइक्स के बाद इस पे मैं वीडियो बना दूंगा। मैंने बोला था पिछले वीडियो में बनाने के लिए, 500 नहीं हुआ, फिर भी मैं बता दिया आपको कैसे बिल्ड किया जाता। लेकिन अगर आप 500 कर देते हो तो इसमें मैं फुल डिटेल एकदम बढ़िया से करके ही बता दूंगा, एंड आप खुद से भी कर सकते हो। तो ये सारा कुछ हो गया इसके डिटेल। एंड गाइज मैं एक बताऊं, अगर आपको कोई पीसी खरीदना है तो एक बार हमारा चैनल जरूर विजिट करें। मैं बहुत सारे पीसी का रिव्यू किया हूं, बहुत सारे पीसी के बारे में बताया कि आपके लिए कौन बेहतर रहेगा, एंड बताया भी पीसी बिल्ड करना बेहतर रहेगा कि पीसी बिल्ड करना ना बेहतर रहेगा, मतलब अलग से कंपनी का सीपीयू लेना बेहतर रहेगा। उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके देख लेना। वो भी बहुत बढ़िया इन्फॉर्मेशन में दिया कि कौन बढ़िया रहेगा, बिल्ड वाला या बिना बिल्ड वाला। तो ये सब कुछ हो गया डिटेल। वीडियो अगर अच्छा लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, एंड ऐसे वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता हूं मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।